दोस्तों, क्या आपको पता है कैलाश मानसरोवर और कैलाश पर्वत वाले क्षेत्र में एक अजीब आवाज़ सुनाई देती है, जैसे कि यहाँ से कोई हवाई जहाज़ गुजर रहा हो, जबकि ऐसा नहीं होता है। कहते हैं कि अगर इस आवाज़ को ध्यान से सुना जाए तो यह किसी डमरू या फिर ओम की आवाज़ जैसी सुनाई देती है। सुबह के 2:30 से लेकर 3:45 के आसपास कैलाश मानसरोवर क्षेत्र में कई तरह की तीव्र अलौकिक गतिविधियाँ होती हैं, जिन्हें सिर्फ महसूस किया जा सकता है क्योंकि ये दिखाई नहीं देती हैं। यह सारी क्रियाएं यहाँ पर 3:45 तक समाप्त हो जाती हैं। सुबह 3:40 से 3:45 के बीच ब्रह्म मुहूर्त होता है। इस झील में हर साल सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं और वह स्वयं ही इस अलौकिक माहौल का अनुभव करते हैं।